नमस्कार, आप देख रहे हैं बस समाचार। मैं हूं आपके साथ हिंदू। अभी हम लोग गोरखपुर के दक्षिणांचल में बांसगांव क्षेत्र में उपस्थित है, जहां पर आप देख सकते हैं कि बांसगांव चौराहे पे मुस्लिम समुदाय के द्वारा जो जम्मू कश्मीर में आतंकवादी हमले हुए थे, तो उस हमले के उपलक्ष्य में यहाँ पे कैंडल मार्च मुस्लिम समुदाय के द्वारा निकाला गया है। यहाँ पे ये जताने की कोशिश की गई है कि ये किसी मजहब के नाम पे नहीं, आप ये कह सकते हैं आतंकवादी किसी भी जाति के हो सकते हैं, उसमें ये कोई संदेह नहीं है। हमारे साथ यहाँ पे मुस्लिम समुदाय के सभी लोग मौजूद हैं, इनसे पूछेंगे कि आखिर ऐसा क्या हुआ था उस समय, उसके बारे में थोड़ा घटना के बारे में सर आप बताएं कि उस दिन जम्मू कश्मीर में जो हमले हुए थे, बेगुनाह लोग थे, उसके बारे में बताएं सर थोड़ा सा। देखिए सर, जो भी हुआ है हम उसमें बहुत गमगीन है। क्यों? इसलिए क्योंकि हम यही कहेंगे कि हिंदुस्तान का जमहूरियत का ये तो माहौल है कि हम यहाँ हिंदू मुस्लिम जो है एक साथ मिलजुल कर रहते हैं, यहाँ कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन जो आतंकबाजी कर रहे हैं, जो बदमाश है, उसका कोई मजहब नहीं है, हम यही कहेंगे जी। अपना परिचय बताते हुए आप बताएं कि मतलब ये जो कैंडल मार्च निकाला जा रहा है, तो इसमें आपकी तरफ से क्या कहना चाहेंगे? हाँ, मैं तो यही कहूँगा, हम लोग जिस तरह से भाईचारा बना करके हम हिंदुस्तान में रहते हैं, इस तरह से भाईचारा बन करके रहेंगे इंशाअल्लाह। क़यामत तक हम लोग भाईचारा बन कर रहेंगे। और कि कभी भी अगर किसी तरह से कोई हमला करते हैं, तो हम जो जैसे हमारे साथ अगर कोई भी अगर जैसे पड़ोसी जो भी अगर हमारे मुल्क में कोई अगर कुछ हमला करेंगे, तो हम सरकार के साथ है। सरकार जो हुक्म देगा उस पर हम जो है हाथ मिला करके हम उस काम करेंगे। सर ऐसा देखा जा रहा है, कई सारी वीडियो जो है वो वायरल हो रही है, उसमें ये कहा जा रहा है कि हिंदुस्तान के जो मुस्लिम समुदाय के लोग हैं वो बेवकूफ़ हैं। तो ऐसे क्या कहेंगे कि मतलब वो लोग कुरान में कहा जाता है उन लोगों के हिसाब से कि कुरान में भाईचारे की चीज़ें नहीं होती हैं, तो इस पर क्या कहेंगे आप? देखिए सर, कुरान जो कह रहा है, कुरान जो है अमन व अमान का दर्स दे रहा है। इस्लाम का माना होता है अमन व अमान, ठीक है, अमन अमान का देता है। इस्लाम एक ऐसा मज़हब है जिससे अगर रास्ते में कोई अगर ईंट पड़ा रहता है तो उसको हटाना भी सवाब का काम है। लेकिन अगर कोई कहे कि यहाँ का मुसलमान ख़राब है, तो हम नहीं मानेंगे। इस तरह से कहना जो कह रहे हैं वो गलत कह रहे हैं। मेरे कहने का मतलब ये है कि यहाँ हम लोग भाईचारा रहते हैं। इस्लाम ये शांति का मज़हब है, हर मज़हब के साथ मिलजुल कर रहने का मज़हब है। कहीं ना कहीं पहले देखा जाता था कि कोई भी बिरादरी के लोग हो, हिंदी हो या मुस्लिम हो, सभी लोग एक साथ खाते पीते थे, रहते थे। कहीं ना कहीं भाईचारे को देखते हुए ऐसी राजनीति भी कुछ कह सकते हैं कि खेली जा रही है, जिसकी वजह से ये स्थितियां उत्पन्न हो रही है। इस पर आप क्या कहेंगे? देखिए, ये जो हमला था इसका मुख्य मकसद ये था कि जो कम्युनिटल डिवाइड करना था, ठीक है, कि जो हिंदुस्तान में सदियों से चला आ रहा है उसको तोड़ने का काम करने वाले आतंकवादी ये कभी नहीं चाहेंगे कि यहाँ के लोग मिल कर के रहें, अच्छे से रहें। वो कभी नहीं चाहेंगे। किस तरह नुकसान होता है हिंदुस्तान का, वो हमेशा इस पे बात करते हैं, ठीक है, वो करना चाहते हैं। वो रहा सवाल। लेकिन आज के डेट में ये श्योर है कि जो आतंकवादी हमला हुआ है वो देश को कमज़ोर करने के साथ साथ कम्युनल डिवाइड करने का उनका मेन मकसद था। अच्छा, कहीं ना कहीं सर आप लोग देखते होंगे ये कि ज़रूरी नहीं है कि बाहरी ये चीज़ देखी जाए, आंतरिक सुरक्षा की दृष्टि से भारत में भी कुछ लोग ऐसे हैं जो कि घुसपैठियों को आने के लिए प्रेरित करते हैं या उनको आसरा देते हैं कि घुसपैठिए आएँ और अंदर अंदर कहीं ना कहीं हमला करें, ताकि एक मुस्लिम समुदाय को बदनाम करने की भी कोशिश करते हैं। इस पर आप क्या कहेंगे? हाँ, बदनाम करने का तो काम करते ही हैं। और समाज देखिए, जैसे कि एक मछली पूरे तालाब को गंदा कर देती है, सेम उसी तरह एक आध दो लोग हैं, ऐसा नहीं मैं कह रहा हूँ कि नहीं है, जो सभी लोगों को सर नीचा करने के लिए मजबूर कर दे रहे हैं। और ये जो एक धर्म जो रिलीजन से पूछ करके जो हत्याएं हुई हैं, ये बहुत ही निंदनीय है। और इससे पूरे मुल्क के मुस्लिम समुदाय ने, पूरे दुनिया के मुस्लिम समुदाय इससे बहुत असंतुष्ट हैं और बहुत वो हैं। ये जो निंदनीय घटना हुई है जम्मू कश्मीर में, तो ये देखा जा रहा है कि अन्य देशों के भी समर्थन भारत को मिल रहे हैं, जो कि ये जो हत्याएं हुई है ये बहुत ही गलत तरीके से हुई है। इस पे आप क्या कहेंगे? देखिए, ये जो हत्याएं हो रही हैं, हत्याएं होने में सबसे बड़ा हाथ आतंकवाद का है। आतंकवाद कभी नहीं चाहेगा कि किसी भी मुल्क में या हमारे हिंदुस्तान देश में हिंदू और मुस्लिम मिल के साथ रहें। आतंकवाद का कोई मजहब नहीं होता है।
आतंकवाद यहाँ पे जो है सबसे पहला काम यहाँ के आतंकवाद को ख़त्म करना है। ठीक है, हम अपने सरकार से ये दरख्वास्त करते हैं कि सबसे पहले यहाँ पे आतंकवाद इतनी तेज़ी से बढ़ रहा है, उसको जितनी जल्दी ख़त्म कर सके उतना अच्छा होगा, और यहाँ पे हिंदू और मुस्लिम दोनों भाई मिल के साथ रहेंगे। जो भारत सरकार ने ये ठोस कदम उठाया है कि मारो, यानी कि उन्होंने कहा है कि अगर इस तरह की गतिविधियां या कोई भी आतंकवादी दिखता है तो उन्हें सीधे मार दो। इस तरह के आक्रामक जो रवैया हमारे भारत सरकार ने अब अपनाया है, क्या कहीं ना कहीं ऐसा नहीं आंतरिक दृष्टिकोण से लगता है कि वो आखिर घुसपैठिए घुसे तो घुसे कैसे? आखिर ये भी सवाल एक आता है कि आखिर सुरक्षा जवान या कहाँ चूक हुई जिसकी वजह से वो अचानक से लोग आ गए, हमला कर दिए और इतने लोग बेगुनाह मारे गए? इस पे आप क्या कहेंगे? आप बताएं। हाँ, आप बताएं सर। नहीं, ये आतंकी हमला, ये तो मानवता के खिलाफ एक तरह से हमला, इसको आतंकी हमला न करके मानवता के खिलाफ इसका हमला कहा जाएगा। मेरे की तरफ देखते हुए बताएं। हाँ। तो हमला तो भाई जो भी जरा भी संवेदनशीलता जिसके अंदर रहेगी, चाहे किसी भी धर्म का व्यक्ति हो, चाहे मुस्लिम हो, ईसाई हो, बौद्ध हो, गैर मुस्लिम हो, तो हमला तो मतलब टोटल एकदम से नहीं खारिज करेगा वो समाज। कहने का मतलब ये आंतरिक दृष्टिकोण से आखिर घुसपैठ तो कहीं ना कहीं से हुई होगी। ये एक दिन की काम तो नहीं है, रैकी तो कोई ये किए होंगे कि यहाँ पे भागने की जगह नहीं है या इस तरह के सुरक्षा के दृष्टिकोण से, उस पर आप क्या कहेंगे? कहीं ना कहीं कहाँ चूक हुई होगी? चूक का मतलब तो ये है कि जैसे कि अब यहाँ हम लोगों का कोई भी त्यौहार रहता है, ईद बकरीद या आखिरी जुमा कोई भी रहता है, तो व्यवस्था पुलिस 2-4 पुलिस ज़रूर मस्जिद पर आ जाती है सुरक्षा के दृष्टि से। लेकिन जहाँ इतने सैलानी हज़ारों हज़ार की संख्या में अपना आ रहे हैं, जा रहे हैं, घूम रहे हैं, फिर रहे हैं, वहाँ कहीं ना कहीं सुरक्षा नहीं थी। वहाँ ज़रा भी BSF या लोकल पुलिस की कहीं कोई व्यवस्था ही नहीं थी, तो ये तो एक चूक तो खैर माना ही जाएगा। जैसा कि आप लोग देख रहे हैं, यहाँ पे पूरे समुदाय यहाँ पे भारत सरकार का समर्थन करते हुए दिख रहे हैं, आप जैसा देख सकते हैं। और कहीं ना कहीं ये आंतरिक सवाल भी खड़े करते हैं कि आखिर चूक हुई तो हुई कैसे? इतने लोग जो मारे गए हैं, बेगुनाह लोग मारे गए हैं, उनके परिवार पे आखिर उनकी जिम्मेदारी कौन लेगा? ये चूक हो सकता है इससे पहले पुलवामा हमले भी हुए थे, उसमें भी कहीं ना कहीं लोग कैसे आखिर हिंदुस्तान के अंदर कैसे लोग आ गए थे और इतनी भारी मात्रा में विस्फोटक पदार्थ पाए गए थे। आखिर कहीं ना कहीं ये चूक हमेशा रिपीट होती जा रही है सुरक्षा के दृष्टिकोण से, तो इसको कहीं ना कहीं ठीक करने की ज़रूरत है। इस पे आप क्या कहेंगे कि सरकार को क्या कदम उठाने चाहिए? सरकार को अलर्ट रहनी चाहिए। जब बगल में दुश्मन है तो इनको अलर्ट रहना चाहिए। और रही सवाल आज के डेट में अगर सरकार कोई भी कदम उठाती है तो हम चाहे मेरी मुस्लिम समुदाय सरकार के साथ खड़ी है। आखिर ये जो हमले हुए हैं ये बहुत ही एक गंभीर मुद्दा है और बार बार ये रिपीट होता जा रहा है। जैसा कि हम देख सकते हैं, इससे पहले 2011 में ताज होटल में भी हमले हुए थे, आतंकवादी हमले हुए थे, जैसा कि आप लोग जानते हैं, भारी मात्रा में उसमें भी कई लोग मारे गए थे, उसमें कोई अन्य बिरादरी के भी लोग मौजूद थे। उस पर आप क्या कहेंगे? ये हमले तीसरी बार हो रहे हैं, अब इसके बाद क्या हो सकता है कोई नहीं जानता। अगर इस तरह कहीं ना कहीं आंतरिक सुरक्षा में सरकार अगर ढीला देती है तो फिर हो सकता है ये रिपीट हो जाए। नहीं सर, ऐसा तो सब देश में नहीं होना चाहिए। जो ये है देश में बहुत ही निंदा हुई है जो घटना में, ये देशद्रोही वाला जो काम हुआ है बहुत ही ख़राब काम हुआ है। हम तो चाहेंगे इसको अमन शांति बना के रखें इस देश में, यही चाहते हैं। कहीं ना कहीं शांति के दृष्टिकोण से भी हम देखेंगे कि शायद बाहर के लोग नहीं चाह रहे हैं कि हिंदुस्तान में एकता और शांति रहे। इसको कहीं ना कहीं विस्फोटक की तरह यूज़ किया जा रहा है कि अगर इस तरह की हरकतें होंगी कहीं ना कहीं आपस में लोगों का सामुदायिक मतभेद होगा, जिसके वजह से सांप्रदायिक दंगे की भी स्थितियां उत्पन्न हो जाती हैं। कुछ लोग होते हैं जो सांप्रदायिक दंगे को बढ़ावा देते हैं। इस पे आप क्या कहेंगे सर? जो सांप्रदायिक दंगे को बढ़ावा देने के लिए इस तरह के काम किए जाते हैं, उस पर आप क्या कहेंगे? आप कुछ कहेंगे, बताएं। नहीं सर, आप बताएं। पिछले कुछ समय से हमारे देश में काफ़ी शांति बहुत ज़्यादा हो चुकी थी। उस शांति को भंग करने के लिए बाहर के देशों का ये काम है कि देश में जितनी भी शांति है उस शांति को ख़त्म करने की कोशिश कर रहे हैं, लेकिन हम इस शांति को कभी ख़त्म नहीं होने देंगे। ये शांति आज़ादी के समय भी थी और अब भी है और हज़ारों साल बादों भी ये शांति हमेशा बरकरार रहेगी। नमस्कार, आप देख रहे हैं अमर समाचार के साथ भीम दुबे। नमस्कार।